हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये मेडिसिन जिस्म के तमाम तर ऑर्गेन्स पे काम करती है। स्टोमक हो, लंग्स हो, जैसे इंटेस्टाइन हो, सब ऑर्गेन्स पे काम करती है। तो आज की मेडिसिन का नाम है मैग्नीफीरा इंडिका। ये मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ये जिस्म के हर ऑर्गेन्स पे काम करती है। इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पे नए, वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। शुक्रिया। मैग्नीफीरा इंडिका एक बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है जो जिस्म के तमाम तर ऑर्गेन्स पे काम करती है। इसका 100% वर्क है इन तमाम ऑर्गेन्स पे, जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं जिस्म के नशोनुमा के लिए। ये एक आम और बेहतरीन दवा जो अखराज खून को रोकती है, चाहे वो रहम में हो या गुर्दों में हो या स्टोमक में हो या लंग्स में हो या आंतों की वजह से हो। तो इन तमाम तर ऑर्गेन्स के अखराज खून में बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। अब मैं आपको इनके अलग अलग बता देता हूँ। गुर्दों में अगर सूजिश हो या बहुत ज़्यादा दर्द हो और उसका जो असर है वो पेशाब के ज़रिए जो खून आता है, तो उस अलामात में ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। 100% रिज़ल्ट मिलते हैं। इस मेडिसिन को लेना चाहिए, बहुत अच्छा वर्क करती है। यानी यूटीआई के अंदर ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा वर्क करती है, इसको लेना है। यूटीआई यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है। पेशाब में जलन हो, चुभन हो, या आपको ऐसा लगे कि आप पेशाब करते हुए बहुत ज़्यादा जलन महसूस कर रहे हैं, तो इस दवा का इस्तेमाल ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं इसके स्टोमक की। स्टोमक में इस मरीज़ के बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होता है और सूजिश बहुत ज़्यादा होती है। ये इतना सा भी खाना खाता है तो उसे ऐसा लगता है जैसे उसने बहुत सारा खाना खा लिया हो। उसके पेट में उबारा पैदा होता है और गैस और एसिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा बेचैनी और तकलीफ़ ज़्यादा होती है। तो उस अलामात में इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात करते हैं उसके लंग्स की। यानी अगर उसको सांस लेने में दुश्वारी हो और बहुत ज़्यादा खड़खड़ाहट की आवाज़ आए सीने में, तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। 100% रिज़ल्ट मिलते हैं। भाई इस मेडिसिन को इन तमाम तर अलामात में लेना ज़रूरी है। अगर खांसी के साथ बहुत ज़्यादा कफ बाहर आए तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल करें। खांसी बहुत ज़्यादा अगर हो रही है और गले में सूजिश भी है, तो उस सूरत में इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब इसकी बात कर लेते हैं नाक की। नाक में अगर बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है और नाक में ज़्यादा कफ बाहर आता है, चाहे वो पानी की शक्ल में हो या येलो या ग्रीन कफ की शक्ल में हो, तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल ज़्यादा ज़रूरी है। जिन मरीज़ों को बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं सुबह के वक्त या सुबह के टाइम पर, छींकों के साथ बहुत ज़्यादा कफ उन्हें आता है, तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। इस मेडिसिन को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है इन तमाम तर सिम्टम में। अब इसके गले की बात कर लेते हैं। गले में बहुत ज़्यादा सूजिश और स्वेलिंग के साथ दर्द भी होता है। निकलने में मरीज़ को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, जिसकी वजह से वो खाना खाए बग़ैर ही गुजारा करना पड़ता है उसे। तो गले की तकलीफ़ में और गले के तमाम तर सिम्टम में इस मेडिसिन का इस्तेमाल ज़रूरी है। अगर मरीज़ को बहुत ज़्यादा सांस लेने में दम घुटता है, तो ये मेडिसिन इस अलामात में बहुत ज़्यादा मुफीद है, 100% रिज़ल्ट देती है। नज़ले की कैफियत और दिगर रतूबात जो निकलते हैं, चाहे वो नाक से निकले या आंतों में से निकले। आंतों के से मुराद ये है कि अगर पाइल्स के साथ खून आए तो इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी खूनी पाइल्स के अंदर इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन तमाम तर सिम्टम में मरीज़ को बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस होती है और गनूदगी का एहसास होता है जैसे वो अभी गिर जाएगा। यानी उसको बहुत ज़्यादा चक्कर आते हैं और कमज़ोरी के साथ उसको ये महसूस होता है कि वो अभी गिर जाएगा, और जो है टांगों में लड़खड़ाहट होती है
इस मेडिसिन के मरीज़ को बहुत ज़्यादा कमज़ोरी का एहसास होता है। गर्दिश खून कमज़ोर हो जाता है और उसके जो मसल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं। अगर इस मरीज़ की जिल्द की बात करें तो हथेलियों में बहुत ज़्यादा ख़ारिश होती है, जिल्द जैसे धूप से झुलस गई हो, सूजन, सफ़ेद निशान जिनमें शदीद ख़ारिश होती है, कान की लोए और होंठ सूजे हुए होते हैं और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में होता है ये मरीज़। इस मरीज़ को ये दवा मदर टिंचर में इस्तेमाल करनी चाहिए, दिन में 3 दफ़ा सुबह, दोपहर और शाम 10-10 बूंदें। ये दवा बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, इस्तेमाल ज़रूर करें। शुक्रिया। जो लोग मेरे चैनल पे नए वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। शुक्रिया।